अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं अली और आप देख रहे हैं अली जे टेक। आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करेंगे लॉजिटेक Z623 की और इसका साउंड टेस्ट भी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये हमने ऑनलाइन परचेज़ किया है लॉजिटेक की वेबसाइट से और इसकी कीमत है तकरीबन 25,000 रुपये। अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं जी। ये है डिलीवरी बॉक्स। वाओ, फर्स्ट इम्प्रेशन बहुत अच्छा है। जल्दी से इस पॉलीथीन को हटा लेते हैं और इसके बाद कुछ साइनामेटिक शॉट देखिएगा। हम जल्दी से इस डब्बे को अनबॉक्स करते हैं क्योंकि YouTube पे देख देख के अब ये असली में देखने का और ही मज़ा है। जल्दी से खुल जा सिम सिम। ये कुछ इंस्टॉलेशंस की डायग्राम्स दी हुई हैं। मेरे ख्याल में अंदर 2 बॉक्स हैं, देखते हैं। बड़े बॉक्स में मेरे ख्याल में ये सब वूफर है और छोटे में क्या है देखते हैं। जी मैंने मेरे ख्याल में उल्टा खोल दिया। जी हाँ, ये सब वूफर ही है। चलो पहले इसे ही अनरैप कर लेते हैं और इसकी लुक देखते हैं कैसी है। इसकी पावर 130 वाट है और ऊंचाई 11.2 इंच है और चौड़ाई 12 इंच है और गहराई 10.5 इंच है। वेट इसका 7 kg है। वाह, आउटस्टैंडिंग लुक। फिनिशिंग बहुत खूबसूरत है। ये पीछे सारी पोर्ट्स हैं। ये कीमती दस्तावेज़ात हैं, शायद इसकी ज़रूरत पड़े। ये बॉक्स है जी सैटेलाइट स्पीकर्स का। ये है जी राइट सैटेलाइट स्पीकर और काफ़ी वेट है, मेरे ख्याल में किलो तक तो होगा, 1 किलो का। और ये लेफ़्ट सैटेलाइट स्पीकर है। ये है जी ऑक्स केबल, क्वालिटी अच्छी लग रही है। पहले इसको अनरैप करते हैं जी। हथियार इस्तेमाल करना पड़ेगा।
वाओ व्हाट अ ब्यूटीफुल स्पीकर। THX का लोगो लगा हुआ है। वॉल्यूम के कंट्रोल्स भी इस पर दिए हुए हैं और THX सर्टिफाइड है। दूसरे पे वॉल्यूम कंट्रोल्स थे और इस पे लॉजिटेक लिखा हुआ है। दोनों की पावर 35-35 वाट है। लेफ्ट वाला 1000 ग्राम का है और राइट वाला 950 ग्राम का। राइट स्पीकर की केबल बहुत अच्छी क्वालिटी की है और इसको सबवूफर के साथ अटैच करेंगे। ये ऑक्स केबल है, इसके एक साइड सबवूफर के साथ अटैच करेंगे और दूसरी कंप्यूटर, स्मार्टफोन, टैबलेट, टेलीविज़न, प्ले स्टेशन, एक्सबॉक्स के साथ अटैच कर सकते हैं। लो जी, अब कंप्यूटर के साथ अटैच कर दिए हैं और अब इसको बजा के देखते हैं कि पैसा वसूल हुआ है या ज़ाया किया। जी दोस्तों, आपने इसका साउंड सुना। बेस तो इसकी बहुत ही आउटस्टैंडिंग है। जो दोस्त बेस लवर्स हैं उनके लिए तो बहुत ही फिट चीज़ है और जो साउंड क्वालिटी है वो भी बहुत अच्छी है। जो दोस्त भी इसको बाय करने में इंटरेस्टेड है वो बिना किसी हिचकिचाहट के इसको बाय कर सकता है। साउंड क्वालिटी वाइज बहुत ही फिट चीज़ है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और हमारा चैनल अली जे टेक सब्सक्राइब करें। और नेक्स्ट वीडियो में Z625 की अनबॉक्सिंग और साउंड टेस्ट करेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।